हाय दोस्तों, अर्जुन मोबाइल टेक्निकल चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। ये हमारे पास है K14 के 125 मॉडल फ़ोन, जो कि हमारा सब कुछ सही। इसमें दिक्कत ये है, चार्जिंग पिन खराब है। तो आज हम आप सभी लोगों को बताएंगे कि K14 के चाइना फ़ोन में चार्जिंग जैक कैसे लगाएं। तो आप सभी लोगों को दिखा रहे हैं, ये हमारी बैटरी निकल चुकी और ये सिम है। तो चलिए, इसमें जो पेज लगे हुए हैं हम पेज खोल लेते हैं और उसके बाद आप सभी लोगों को हम इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे। तो इस तरीके से फ़ोन खोल लेना है। तो चलिए, इसका मदरबोर्ड निकाल लेते हैं। तो देख लीजिए, इस तरीके से हम खोल चुके हैं। तो चलिए, इसको हम इस तरीके से साफ कर ले रहे हैं। इस बोर्ड पे कुछ रख लेते हैं। तो चलिए, हम हीट मशीन की सहायता से चार्जिंग जैक निकाल ले रहे हैं। तो चलिए, ये हमारा हीट मशीन है और हीट मशीन की सहायता से चार्जिंग जैक निकाल ले रहे हैं। वीडियो बनी है। तो जब तक ये बोर्ड गर्म नहीं हो जाए, आप चार्जिंग जैक उठाइएगा नहीं तो हमारे ट्रैक भी उखड़ सकते हैं। तो देख लीजिए, ये हमारा चार्जिंग जैक है जो कि खराब चुका है। तो चलिए, अब इसका ट्रैक हम सोल्ड कर ले रहे हैं। उसके बाद चार्जिंग जैक आपको लगा के दिखाते हैं। तो ये हमारी चार्जिंग पिन है जो कि ऑल चाइना फ़ोन में लगता है। तो चलिए, अब हम इसे सोल्ड कर लेते हैं। तो देख लीजिए, इस तरीके से आपको इस तरीके से सोल्ड कर लेना है। उसके बाद फिर से हीट मशीन की सहायता से चार्जिंग जैक लगा देते हैं। आप सभी लोगों को दिखाएंगे कि चार्जिंग जैक कैसे लगाते हैं। तो इसी तरीके से जैक सेट कर देना है। तो जब तक बोर्ड गर्म नहीं होगा, चार्जिंग जैक लगेगी नहीं। तो आप सभी लोग देख सकते हैं, ये हमारी चार्जिंग जैक ऑटोमेटिक सेट हो जाएगी। तो देख सकते हैं, ये हमारी चार्जिंग जैक सेट हो चुकी है बहुत अच्छी तरीके से। तो चार्जिंग जैक सोल्ड कर देते हैं। उसके बाद हम बोर्ड को बांधते हैं और इसमें पेस्ट लगा देना है। और पेस्ट लगा के जो है हमें पतली कैया से सोल्ड करना है।
जो कि हमारे ट्रैक टच ना हो। तो इस तरीके से सोल्ड कर देना है। तो चलिए इसे हम बांध दे रहे हैं। कागज हुआ है अरे भैया के चक्कर में तो इस तरीके से इसे हम बांध दे रहे हैं। तो चलिए इसमें हम पेस्ट लगा दे रहे हैं, जिससे कि हमारा सेफ्टी पेस्ट से रहता है। ये बताइए कि आपकी देखी सही होती है कि काम की तो चलिए अभी ये फ़ोन हम चार्जिंग लगा के आपको चेक करा दे रहे हैं। तो आप सभी लोग देख सकते हैं ये हमारा फ़ोन चार्जिंग होने लगा बहुत अच्छी तरीके से, जो कि K14 के 85 मॉडल है। तो आप सभी लोग देख सकते हैं हमारा फ़ोन चार्जिंग बहुत अच्छी तरीके से होने लगा। तो आप सभी लोगों को हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह जानकारी हम देते रहेंगे। इसका मॉडल है K14 के 85 मॉडल, जो कि चाइना फ़ोन है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।